Hello friends, welcome to Yogic and Modern Science. Today also we will talk about the whole creation or the whole cosmos being imaginary. People say, and our scriptures also say, the whole cosmos or the whole universe is unreal. It is not real. And we have already talked about in the previous episodes how the whole cosmos is unreal. It is not real. And what is real are the three principles, the three basic principles, or you can say universal principles or universal law. Okay, because the principle give you a sense of dogma or a doctrine or something like that, something static, something dead. Okay, but we can say that these are the universal laws. So apart from these three universal laws, whatever is created is unreal. Now many people have watched those episodes and they again posed the question that how this universe is unreal, why not real? Because maybe they have not understood well whatever has been explained in those episodes. Now today we will try to understand again why this whole creation is imaginary, is unreal, from a different angle. We are trying very hard to make this subject clear to whoever watching these YouTube videos. But let me tell you one thing very categorically, very frankly, that this is a very, very serious issue. And this is a very serious question, not a common question. And in order to understand something which is very serious, which is very fundamental, which is a very, very real question, we need to be very serious about it. Until we get serious, we cannot solve a serious issue, a serious problem of our life. So I request all of you to listen to this YouTube video, being very serious and very attentively. Only then it can make you understand. So try to understand listening to this YouTube videos very attentively and try to understand on your own how this whole universe is just imaginary. It is not real. It is unreal. And what is real are those three universal laws. Sarma ji, ek aur angle se हम समझाने की कोशिश करते हैं जो लोग भी YouTube हमारे YouTube वीडियोस को देख रहे हैं कि ये जो पूरा क्रिएशन है वो अनरियल कैसे है. उनके ये बात डाइजेस्ट नहीं हो रही कि अनरियल कैसे हो सकता है. हालांकि हम 3-4 वीडियोस कर चुके हैं, ठीक है, या तो लोग सीरियसली इसको सुन नहीं रहे हैं, ठीक है, या उसको किसी दूसरे एंगल से समझाया जाए कि ये कैसे अनरियल कैसे हो सकता है जो कुछ भी एग्जिस्टेंस के अंदर है. इसमें जो अभी तक हम योगिक साइंस और मॉडर्न साइंस के माध्यम से जितने भी हमने पहले भी एपिसोड में ये कहा है मैंने कि जो तीन चीज़ें हैं, तीन स्थिति हैं, जो फार्मूले हैं और वो उसमें किसी तरीके की गिनती नहीं है. जो फार्मूले हैं वो फार्मूले सिर्फ अगर दो फार्मूले होते एक साथ, एक होता है आपका प्राकृतिक जैसे जैसे हम जीवा हम आत्मा बोलते हैं और एक परमात्मा हम बोलते हैं जिसे आप भी परमात्मा बोलते हो. तो परमात्मा और आत्मा अगर ये दो चीज़ें होती तो ये जो दो चीज़ें बनाती तो एक ही दिशा में बना पाती हैं. कि अगर ये अपने केंद्र से नीचे की ओर चलती तो ये जा करके एक समय पर समाप्त हो जाती और वो चीज़ रियल होती. वो चीज़ फिर उसको आप रियल कह सकते थे कि ये चीज़ रियल है क्योंकि ये यहाँ से शुरू हुई, इसके बाद इसका अंत हुआ, उसके बाद में इसने ना तो और बनाया और ना ही इसमें बनाने की क्षमता रह गई. जो बन गया तो बन गया तो बन गया. तो ये चीज़ अगर वो ऊपर अपने केंद्र से ऊपर की ओर जाती और ऊपर बनाती तो भी ये रियल होती. मगर यहाँ पर एक बड़ा तगड़ा मेथड आ रहा है जो आपको बहुत गहन अध्ययन से समझना होगा कि जो एक जो ये दो मिलकर के बना रहे हैं, ये दो मिलके बनाने में
तीसरी स्थिति बीच में शामिल है, और तीसरी स्थिति जो बीच में शामिल है इसका मतलब है तीन पोजीशन हुई हैं, एक आपका सेंटर हुआ केंद्र, और एक आपका आगे की ओर, एक आपका पीछे की ओर, एक आपका ऊपर की ओर, एक आपका नीचे की ओर। तो तीन चीजें हुई हैं। अगर हमने तीन चीजों को अगर यहाँ पर देखें तो एक चीज ऊपर की तरफ बनी है तो वहां जाकर के केंद्र से होती हुई नीचे की तरफ चली जाएगी, तो समाप्त हो गया, स्टार्ट भी हुई तो अंत भी हो गया, जन्म भी लिया तो मृत्यु भी हुई है। केंद्र में है, सेंटर में है, तो केंद्र में तो ये इसके खत्म होने के और बनने के, बनने और बिगड़ने, निर्माण होने की स्थिति इसकी है। जो चीज निर्माण होती है तो उसका मतलब खत्म होगी, और जब खत्म होगी तो खत्म होने पे वो रही नहीं, मगर जो उनके जीवात्मा, आत्मा, परमात्मा, ये तो रहे, ये तो हैं, ये जो फार्मूले हैं ये तो हैं, तो मगर इनसे जो चीज़ बनाई है वो चीज़ नहीं रही। तो ये जगत में जितनी चीज़ें बनी हैं, जो हमें दिखाई देती हैं, जो बड़े बड़े ग्रह हैं, जो बड़े बड़े सौर मंडल हैं, जो बड़ी बड़ी आकाशगंगाएं हैं, जो बड़े बड़े ब्लैक होल हैं, जिन्हें हम बहुत साइंस की दृष्टि से या आध्यात्मिक दृष्टि से जिन्हें हम देख सकते हैं, जान सकते हैं, समझ सकते हैं, उन्हें पक्का कर सकते हैं कि हैं, तो मगर ये हैं, ये एक समय सीमा में ये नहीं रहेंगे। तो इन ये जो आपस में ये बनी कोई चीज़ है तो वो उसका अंत भी होएगा। तो ये पॉइंट जो आ रहा है आपने आज के विषय में जिसे समझाने के लिए जो गहन अध्ययन आपने बताया वो ये है कि एक जो सेंटर पॉइंट है जहां आप केंद्रित हैं, और केंद्रित में जो घटनाक्रम हो रहा है वो घटनाक्रम दूसरे पॉइंट में जा रहा है। तो जैसे आपने कोई अभी हमारे से बात करी और बात करने के बाद में अगले ही पल ये घटनाक्रम दूसरे पॉइंट में चला गया, तो ये आपकी मेमोरी याददाश्त आ गई, बिल्कुल याददाश्त आ गई। तो ये जो याददाश्त आई है ये घटनाक्रम की बात नहीं है, ये याददाश्त है। तो याददाश्त जो आपकी आई है ये याददाश्त आपकी काल्पनिक है, मगर जो हमने बात करी थी वो वहां पर केंद्रित थी। तो हम ये चीज याददाश्त के जरिए ही हम ये सबको पक्का करे चले जा रहे हैं, जबकि याददाश्त अपने में खुद पक्की नहीं है। तो इसलिए ये जो निर्माण की प्रक्रिया है, निर्माण की प्रक्रिया की वजह से ये ऐसा सारा है जो निर्माण हो रहा है, उसकी वजह से हमारी याददाश्त जो है अब काल्पनिक है। तो ये याददाश्त में सारी चीज़ें हमें दिखाई देती हैं, इस पर ये सारी की सारी हमारी याददाश्त में है। तो याददाश्त में है तो ये सत्य कैसे हो सकती हैं? सत्य सही होने के लिए, यथार्थ होने के लिए केंद्र से इनको बार बार देखा, सुना, समझा जा सकता है। तो जैसे सुना समझा जा सकता है इन चीज़ों को, तो इन चीज़ों को सुनने समझने के लिए बुद्धि, मन, बुद्धि, चित्त की जरूरत पड़ती है। तीन चीज़ों की जरूरत पड़ती है, मन, बुद्धि, चित्त। तो आपके मन में समाई हुई हैं, पक्की हो गई हैं, बुद्धि ने इनको ओके अपना रिपोर्ट दे दी है, उसके बाद में इनकी जो आकार की और साकार निराकार की जो इनकी वृत्ति है वो आपके चित्त में बन गई है। तो ये तीनों चीज़ों से आपने जगत को पक्का कर लिया है, मगर ये तो तीनों चीज़ें जो हैं वो जो पक्का जिसे कि आकार को वो भी चलायमान है, वो भी समाप्त की ओर बनने की ओर जाएंगी, समाप्त की ओर भी जाएंगी अपने केंद्र से, मगर जो जिससे आपने किया है ये मन, बुद्धि, चित्त जिससे आपने किया ये भी तो आपके उन्हीं तीन फार्मूले से ही बने हैं। तो जब ये तीन फार्मूले से बने हैं तो इनकी इनका होना और या इनका ना होना क्या गारंटी है? तो ये भी एक दिन समाप्त होंगे, तो ये एक समय पे एक समाप्त होंगे। तो ये तीनों जब समाप्त होंगे तो खुद ही जो चीज पक्का कर रहा, प्रमाण दे रहा है कि ये बिल्कुल सही है, और जो सही कह रहा है वो खुद ही शमशान घाट में जा रहा है। तो सही किसे बताया जाए? तो ये प्रमाणित जो प्रमाण दे रहा है, ये प्रमाण देने वाला ही इस वक्त यहाँ पे गलत है, तो वो खुद पक्का नहीं है, प्रमाणित नहीं है। तो इसलिए जो प्रमाण दे रहे हैं कि ये संसार जगत सही है, ये जगत काल्पनिक है और मिथ्या है, ये हमने इस एक एंगल से आज आपको समझाने का प्रयास किया है। आगे भी हम और एंगल
लाएंगे जो आसान प्रक्रिया है, आज थोड़ा मुश्किल वाला ये एंगल है, दृष्टिकोण है समझने के लिए, इसको थोड़ा अब आप बताएंगे कि किस तरीके से थोड़ा किस तरीके से समझ में आए बाकी इनको, और ये इसका निपटारा हो और अध्ययन अपने आप ही डिसीजन लें, जो सुने वो खुद डिसीजन लें, हमारी बात समझें, फैसला खुद लें, तभी जाके ये चीज़ संभव हो पाएगी। तो ये चीज़ आप थोड़ा इनको सारा समझाएं। ओके, लेट मी एक्सप्लेन इट वेरी सिंपली। ओके, व्हाट आई अंडरस्टूड फ्रॉम शर्मा जी हैज टोल्ड मी और वी हैव डिस्कस्ड, देयर आर टू टाइप्स ऑफ एक्सपीरियंसेस। यू सी, व्हाट एवर वी सी अराउंड अस, ओके, इट इज आवर परसेप्शन। ओके, वी आर सीइंग, वी आर टचिंग, वी आर इंटरैक्टिंग विद पीपल, राइट? सो it is all in our, it is all our perception. Now it is of two types, the unreal perception and the real perception, real experience. Unreal perception or unreal experience is based on memory, it is memory based, okay? And the real perception or the real experience is that which is not memory based. Okay, it is called real because it is not memory, that is why it is real, right? Now, how this memory takes place, right? Now, memory takes place the moment there is centering of the conscious energy, right, in the jivatmas. So, the moment centering takes place, the act of memory starts taking place. Now, what is memory? Memory is something which is dead. Suppose you look at a flower, right? You're looking at the flower is the real perception, is the real experience, right? But whatever you have experienced, it goes into your memory, right? It is stored in the memory. Now later on, you can imagine the flower, right? Its color, all its attributes, okay? Now that perception or that experience is based on memory, but the moment you are seeing it, that's the real thing, right? So in reality there is no memory, but if you do something out of your memory, okay, that is unreality. Now our whole body, okay, let me talk about the body only, right? Now our the whole body is nothing but memory. Every cell of our body is nothing but memory, okay? And whatever is taking place inside our body, it is based on memory. What is DNA? It is nothing but memory, right? And on the basis of the memory, okay, it directs all the functioning of the body to the brain, okay? So direction given by the DNA to the brain is based upon memory, because DNA is nothing but memory. Okay, now in this similar way, okay, whatever exists, okay, it exists due to the memory. Now in this way we can say the whole existence is nothing but memory. It means the whole existence is unreal, because in reality there is no memory formation, there is no memory, and when there is no memory, there is no creation. Creation will not take place, right? So in this way we can say, we can understand the whole creation is based on memory, is based on the centering of the conscious energy, okay, that is memory, and that is why the creation is unreal, it is not real. Reality is the three universal laws, the consciousness, the prakriti and the jivatmas, because in these three principles there is no centering. There is no centering of being, okay? And the moment centering takes place, memory takes place. Memory start getting formed, okay? And based on memory, okay, whatever is being created is nothing but unreal. Hopefully, you will watch this YouTube video very attentively and try to understand what we are trying to say to you. And you develop your own understanding, your own light into yourself, and from that light you start seeing the things around you. You will feel that this creation is nothing but
unreality. And reality also you will understand. Okay, one more thing which is very important. If you understand reality, the real principles, only then you will be able to understand that the whole creation is unreal. So until you understand reality, something which is not based on memory, you will not get to understand that this whole universe is unreal. So try to understand these concepts, these things in your own life. Thank you.